जय हिंद दोस्तों एंड वेलकम टू द क्विक रिवीजन ऑफ लास्ट चैप्टर ऑफ जीएसटी रिटर्न्स। दिस इज आल्सो अ वेरी स्मॉल चैप्टर, शुड नॉट टेक मोर देन 45-50 मिनट्स टू टेक केयर ऑफ दिस चैप्टर। विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम लेट मी हेल्प यू ऑन विद द इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ दिस चैप्टर विच स्टेट्स द रिटर्न्स मैकेनिज्म इज डिजाइन टू असिस्ट द टैक्स पेयर टू फाइल रिटर्न्स एंड अवेल आईटीसी। एज फार एज आई कुड रिमेंबर सेक्शन 16 सबसेक्शन 2 क्लास डी puts a condition which stated that any person who wishes to claim the benefit of ITC should file its return within the stipulated time. So if you wish to avail the benefit of ITC, the supplier will have to make sure that the return is filed within its due date. Return is a kind of a working sheet supporting documents for the tax authorities. So this is basically a summarized report for a tax period which is submitted by the supplier, by every person, by every registered person for the tax authorities that can be relied upon, on the basis of which the tax has been computed by the taxpayer. The taxpayer are required to file returns depending upon the activities they undertake. Of course, they will have to put all the information that they have gone through. The information to be provided in the return generally comprises of business operations such as sale price, turnover, deductions if any, exemptions if any, determination and discharge of tax liability for a given period. Fair enough, kehte hain theek hai sir. So what are the final benefits? Yes, what are the final services that these return filing helps us out with? The first is mode of transfer of information to the tax administration. So how do we transfer information to the GST department? WhatsApp kar dein, kehte hain kaisi baatein karte ho sir. We will have to submit a GST return. Compliance verification program ho jayega, finalization of tax liabilities ho jayengi, providing necessary inputs for taking policy decision, and finally management of audit and anti-evasion programs by tax administrations. So basically, if the administration is not satisfied with the information that you have provided to them, they may further proceed with some audit and anti-evasion programs in order to make sure that there is no loss of revenue to the government. Under GST law, the correct and timely filing of return is of utmost importance because of two reasons. There are two reasons jiski wajah se filing of return within stipulated time is considered to be of utmost importance. Firstly, under GST law, taxpayer is required to estimate his tax liability on self-assessment basis. सेल्फ असेसमेंट मतलब खुद से करोगे, डिपार्टमेंट आपकी कोई मदद नहीं करेगा. यस, यू कैन ऑलवेज टेक हेल्प ऑफ अ प्रोफेशनल लाइक मी. तो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स कैन हेल्प यू आउट इन कंप्यूटिंग द सेल्फ असेसमेंट टैक्स एंड डिपॉजिट द टैक्स अलॉन्ग या बिफोर विद फाइलिंग ऑफ सच रिटर्न. रिटर्न से पहले पहले या रिटर्न के साथ साथ आपको टैक्स जमा करा देना चाहिए. तो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट. एंड सेकेंडली, अंडर द जीएसटी रिजाइम, filing of return not only determines the tax liability of the person filing the same, but it also has a huge bearing on the determination of tax liability of other person with whom the former has entered into taxable activities. Let's say if I am supplying products to T2, then T2 will be claiming ITC. T2 would wish to claim ITC, yes or no? बिकॉज मैंने उससे जीएसटी चार्ज किया एट द टाइम ऑफ सप्लाइंग गुड्स टू हिम. तो गुड्स पर वो आईटीसी लेगा या नहीं लेगा विल ऑल्सो डिपेंड अपॉन वेन आई विल बी फाइलिंग रिटर्न, क्योंकि मिसमैच नहीं होना चाहिए. मिसमैच के प्रोविजन तो आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं है, यू विल अंडरस्टैंड दैट एट द फाइनल लेवल, बट फाइलिंग ऑफ रिटर्न बाय मी विल ऑल्सो हैज ह्यूज बियरिंग ऑन ऑल दोज फ्रॉम हुम आई हैव परचेज गुड्स एंड फ्रॉम ऑल दोज हुम आई एम सेलिंग माई प्रोडक्ट. तो सरकार ने ये एक चेन सिस्टम सा बना रखा है थ्रू दिस फाइलिंग ऑफ रिटर्न. हमें कौन कौन से रिटर्न्स का ध्यान रखना है? GSTR 1, GSTR 3B, एज यू कैन सी उनके बारे में डिटेल डिस्कशन होगा. GSTR 1 टॉक्स अबाउट मंथली एंड क्वार्टरली स्टेटमेंट ऑफ आउटवर्ड सप्लाईज ऑफ गुड्स. आउटवर्ड सप्लाईज इज सर बेसिकली मीन सेल्स ना, करेक्ट? जितना आप सामान आगे सप्लाई कर रहे हो. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट योर परचेजेस इन GSTR 1. We are only concerned about the number of sales that you have made. Monthly return for normal taxpayer, GSTR 3B, followed by GSTR 4. ऐसे अलग अलग points हैं जिनके बारे में detailed discussion will be taken care of
in the slides to come by. So we have to take care of around 8 GSTRs और उनके बारे में फटाफट रिवाइज करते हैं. स्टार्टिंग विद GSTR 1, वन ऑफ द लॉन्गेस्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन. कहते हैं इट इज अ स्टेटमेंट ऑफ आउटवर्ड सप्लाइज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. फेयर इनफ एज वी हैव जस्ट डिस्कस्ड अबाउट. हु ऑल शैल बी रिक्वायर्ड टू फाइल GSTR 1. कहते हैं एवरी रजिस्टर्ड पर्सन इंक्लूडिंग CTP कैजुअल टैक्सेबल पर्सन एक्सेप्ट A2F. देन A2F आर नॉट सपोज टू फाइल GSTR 1 out of which A, input service distributor, E, person collecting tax at source, D, person deducting tax at source, and F, a supplier of online information and database access or retrieval services, OIDAR, they are not a part of your syllabus. So, इनके बारे में मैं कोई detailed discussion नहीं करूंगा. These two, BNC के लिए there is a separate format of filing your details. Non-resident taxable person के लिए GSTR का अलग form है. Composition scheme वालों के लिए GSTR का अलग form है. तो every registered person is required to file GSTR 1 including casual taxable person except the 6 out of which A, D, E and F will be taken care of at the final level. Non-resident taxable person एंड पर्सन पेइंग टैक्स अंडर कॉम्पोजिशन स्कीम के लिए अलग अलग फॉर्म्स हैं. वो क्या हैं, उनमें क्या डिटेल्स है, दैट विल बी डिस्कस्ड एट द रिक्वेस्टेड टाइम जब मैं उन पॉइंट पर पहुंच जाऊंगा. ड्यू डेट, कब तक आपको रिटर्न जमा करा देनी है. कहते हैं इफ एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर एक्सीड्स 1.5 करोड़. अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर पिछले साल का 1.5 करोड़ रुपए से ज्यादा का है, देन यू विल हैव टू फाइल रिटर्न मंथली बिकॉज यू हैव टच्ड अ स्पेसिफाइड लिमिट ऑफ टर्नओवर. तो सरकार कहती है भाई आपका तो बहुत ज्यादा टर्नओवर है, तो आपको हमें मंथली रिपोर्ट करना पड़ेगा एंड दैट टू बाय द 1st to 10th ऑफ द नेक्स्ट मंथ. तो लेट्स से इफ आई टॉक अबाउट अप्रैल, देन आपको कब तक जमा करा देना है GSTR 1? Between 1st of May to the 10th of May. However, where the aggregate turnover is up to 1.5 crores. So, in order to provide relief from the legal compliances every monthly to small businessmen who have not reached the turnover of 1.5 crores, unko quarterly basis per submit karna hoga. So, what if my turnover in the preceding year, let's say was 1.25 crores. Then, in this year, from April, May and June, for the first quarter, I will have to file my GSTR 1 by the 10th of July. So, April, May, June ka kab tak July kar dena hai jama? 10th of July tak. Everybody clear about this? Kehte hain yes sir. Of the month succeeding the quarter. Quarter khatam hone ke baad. Also, GSTR 1 cannot be filed within the period from the 11th day to the 15th day of the month. मतलब इफ आई एम टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर मंथ, लेट्स से माय टर्नओवर एक्सीड्स 1.5 करोर्स, तो एक महीना ले लेते हैं कोई सा भी अगस्त. तो अगस्त की सबमिशन कब तक करनी है GSTR 1 की? सर 10th ऑफ सितंबर तक. 11th से 15th आप नहीं कर सकते. हाउएवर देयर आर टू एक्सेप्शंस टू दिस. वन, अ कैजुअल टैक्स पेयर CTP, या इफ यू हैव अप्लाइड फॉर कैंसिलेशन ऑफ GSTIN बाय अ नॉर्मल टैक्स पेयर. Otherwise, you are ineligible to submit GSTR 1 from the 11th to the 15th. You can file it. You can file it from the 16th. Okay? Lekin uske saath kahin na kahin, because you have filed a delayed return, you will be subject to interest and penalty. A taxpayer who has applied for cancellation of registration will be allowed to file GSTR 1 after confirming receipt of the application. रिसीट ऑफ द एप्लीकेशन मतलब जब हम अप्लाई करते हैं कि हम अपना GSTIN गुड्स एंड सर्विस टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर कैंसिल कराना चाहते हैं, क्लोज कराना चाहते हैं, तो उसकी कंफर्मेशन मिलती है, उसके बाद आप अपना GSTR 1 फाइल कर सकते हैं. डिटेल्स टू बी फर्निश्ड इन योर GSTR 1. सर डिटेल्स तो आपने बता दी ना कि आपको इनवॉइसेस सप्लाई जितनी करी है उसकी आपको डिटेल्स देनी है, करेक्ट. और उनको थोड़ा सा इलैबोरेटेड फॉर्म में इनवॉइसेस, जिसमें आप बोल सकते हैं दीज आर सेल्स इनवॉइसेस, रिवाइज्ड इनवॉइसेस,
रिवाइज टैक्स इनवॉइस रेज किया जाता है, इफ यू गाइस कुड रिमेंबर दैट इज व्हाट वी डिड इन चैप्टर नंबर 8। कहते हैं यस सर, रिवाइज टैक्स इनवॉइसेस आर बीइंग इश्यूड फॉर द पीरियड जहां से हमारा इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन टू द ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, एंड दीज रिवाइज इनवॉइसेस हैव टू बी इश्यूड विद इन वन मंथ फ्रॉम द ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। परफेक्ट। डेबिट नोट, क्रेडिट नोट, इन सारी की डिटेल्स सबमिट करी जाती है इन GSTR 1। फॉर B2B सप्लाईज, B2B इज बिजनेस टू बिजनेस, एंड बिजनेस टू बिजनेस एम्प्लाइज दैट द पर्सन हु इज परचेजिंग गुड्स फ्रॉम यू, लेट्स से इफ आई एम सप्लाइंग गुड्स टू T2, तो T2 इज द पर्सन हु इज परचेजिंग गुड्स फ्रॉम मी एंड ही इज ऑल्सो अ रजिस्टर्ड पर्सन, सो इन दैट केस ही विशेज टू क्लेम द बेनिफिट ऑफ ITC, देन इनवॉइस वाइज डिटेल सबमिट करी जाएगी। हाउएवर इन केस ऑफ B2C बिजनेस टू कस्टमर्स, अगर इनवॉइस की वैल्यू 2.5 लाख तक है, इफ द इनवॉइस इज वैल्यू अप टू 2.5 लाख, देन स्टेट वाइज कंसोलिडेटेड डिटेल्स टू बी अपलोडेड। हाउएवर वेयर इट इज मोर देन 2.5 लाख रुपीज, वेयर अ ट्रांजेक्शन इज अबव द वैल्यू ऑफ 2.5 लाख रुपीज, देन इन दैट केस, इन दैट सिनेरियो ऑल्सो इनवॉइस वाइज डिटेल शैल बी रिक्वायर्ड। क्योंकि B2C में द कस्टमर डज नॉट टेक द बेनिफिट ऑफ ITC, ये तो हम जानते हैं, क्योंकि कस्टमर पे तो बर्डन आता है। इन दैट सिनेरियो आपको दोस्तों, आपको कहीं ना कहीं ये सारी चीजों का ध्यान रखना होगा। लेकिन ये इंटरस्टेट सप्लाईज हैं, सो व्हाट अबाउट इंटरस्टेट सप्लाईज, सी इन द सेकंड पैराग्राफ, इंटरस्टेट सप्लाईज में कंसोलिडेटेड डिटेल्स ही जाएंगी। एवरीबडी क्लियर अबाउट दिस? कहते ठीक है सर, तो इंटरस्टेट में स्टेट वाइज कंसोलिडेटेड डिटेल्स वेयर द इनवॉइस इज अप टू 2.5 लाख, वेयर इट इज मोर देन 2.5 लाख, आपको इनवॉइस वाइज ही डिटेल सबमिट करनी पड़ेगी। तो यू विल हैव टू रिमेंबर दिस लिमिट ऑफ 2.5 लाख। इनवॉइस कैन बी अपलोडेड एट एनी टाइम ड्यूरिंग द टैक्स पीरियड एंड नॉट जस्ट एट द टाइम ऑफ फाइलिंग GSTR 1। इफ आई विश टू फाइल द रिटर्न GSTR 1 फॉर द मंथ ऑफ डिसम्बर, इट इज नॉट नेसेसरी कि आई विल हैव टू वेट फॉर द 1st of January। अपलोडेशन ऑफ इनवॉइसिस इज एब्सोल्यूटली परमिसेबल इवन ड्यूरिंग द टैक्स पीरियड। तो डिसंबर चल रहा है, डिसंबर में सप्लाई करिए, उसको अपलोड करते जाओ। रिटर्न जब सबमिट करोगे तो दैट हैज टू बी फ्रॉम द 1st of January टू द 10th of January। क्या समझ में आया? करें हाँ सर। स्कैन कॉपीज ऑफ इनवॉइसेज आर नॉट रिक्वायर्ड टू बी अपलोडेड। हर एक इनवॉइस की स्कैन कॉपी जरूरी नहीं है, इनवॉइस की इंफॉर्मेशन जरूरी है। ओनली सर्टन प्रिस्क्राइब फील्ड्स ऑफ इंफॉर्मेशन फ्रॉम इनवॉइसेज नीड्स टू बी अपलोडेड। इन केस देयर इज नो कंसिडरेशन Schedule 1, Section 7, ध्यान आ रहा है? कह रहे हाँ सर। इन दैट सिनेरियो Schedule 1 में हम लोगों ने पढ़ा था कि सर, ट्रांजैक्शंस विच आर कंसिडर्ड टू बी सप्लाईज इवन इफ मेड विदाउट कंसिडरेशन। परफेक्ट सर, जिसमें डिस्टिंक्ट पर्संस के साथ ट्रांजैक्शंस, रिलेटेड पर्संस के साथ ट्रांजैक्शंस, एब्सोल्युटली। तो इन दैट सिनेरियो बट द एक्टिविटी इज सप्लाई बाय वर्च्यू ऑफ Schedule 1 ऑफ CGST एक्ट, द टैक्सेबल पर्सन विल हैव टू, द टैक्सेबल वैल्यू विल हैव टू बी वर्कड आउट एज प्रिस्क्राइब्ड एंड अपलोडेड। लेकिन सर, हमने टैक्सेबल वैल्यू निकालना फॉर ऑल दोस ट्रांजैक्शंस इन विच देयर इज नो कंसिडरेशन वो तो सीखा ही नहीं है, वो फाइनल लेवल पर सीखोगे। इसीलिए एट द इंटरमीडिएट लेवल द इंस्टीट्यूट विल नॉट आस्क यू टू कंप्यूट द वैल्यू, द टैक्सेबल वैल्यू जिस पर GST लगे, वेयर देयर इज नो कंसिडरेशन। Because in our syllabus, the value of supply is transaction value, where the supplier and the buyer are not related and price is the sole consideration. Yaad aa raha hai? This is what we did in chapter number 5. Haan sir. Only HSN code in respect of supply of goods and accounting code in respect of supply of services will have to be fed. Ye wali information deni padegi. Communication of GSTR 1. अच्छा, माय सेल्स शुड बी समवन्स परचेजेस, यस और नो? एब्सोल्युटली सर। तो जैसे ही मैं सबमिट करूं तो क्या ऑटोमेटिकली सामने वाले के सिस्टम पे नोटिफिकेशन आना चाहिए कि श्रेय राठी हैज पुट सम डिटेल्स दैट ही सप्लाइड गुड्स टू T2। मेरी बात ध्यान से सुनना, दिस इज नोन एज ऑटो पॉपुलेशन। इन दैट सिनेरियो इट विल बी वेरी इजी फॉर द पर्सन हु हैज परचेज द गुड्स टू आइडेंटिफाई, टू वेरीफाई
कि मैंने उसको जो सामान भेजा बेचा वो करेक्टली शो हो रहा है या नहीं। कहते हैं कम्युनिकेटेड एंड मेड अवेलेबल इलेक्ट्रॉनिकली ऑटो पॉपुलेटेड टू द रिस्पेक्टिव रेसिपिएंट्स इन पार्ट ए ऑफ जीएसटीआर 2A एंड जीएसटीआर 4A इन केस ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन ऑप्टिंग फॉर कॉम्पोजिशन स्कीम सेक्शन 10 या नोटिफिकेशन नंबर 2/2019 जिसमें सर्विस प्रोवाइडर्स को कंसेशनल रेट ऑफ टैक्स पर पे करना अलाउ किया था। कीकू कैन यू हेल्प मी आउट कि क्या रेट है? कहते हैं हाँ सर, 3% CGST, 3% SGST, टोटल 6% होता है। वेल डन। थ्रू द कॉमन पोर्टल आफ्टर द 10th डे ऑफ द सक्सीडिंग मंथ। तो जैसे ही GSTR 1 का रिटर्न फाइलिंग की डेट खत्म होगी विच इज द 10th डे ऑफ द नेक्स्ट मंथ, सामने वाले के सिस्टम पे ऑटो पॉपुलेट करी जाएगी ऑन द 11th डे इफ फाइल्ड बाय द 10th। स्कोप ऑफ अमेंडमेंट, अगर कोई चीज मैं फीड करना भूल गया, GSTR 1 में दिखाना भूल गया, ओमिट हो गया, कुछ गलतियां हो गई, तो कैन आई अमेंड इट? ऑफ कोर्स सर, यू कैन अमेंड इट। तो कहते हैं पर्टिकुलर्स फर्निश्ड इन GSTR 1 फॉर ऑफ प्रायर पीरियड्स कैन बी अमेंडेड बाय वे ऑफ अमेंडमेंट टेबल्स गिवन इन GSTR 1 ऑफ सब्सिक्वेंट पीरियड्स। इफ अ सप्लायर ऑल टुगेदर फॉरगेट्स टू इंक्लूड द ओरिजिनल एंटायर ओरिजिनल इनवॉइस व्हाइल फर्निशिंग द GSTR 1 फॉर अ पर्टिकुलर मंथ, then also he would be required to show the details of the said missing invoice which was issued in earlier months in the amendment table only. So, jitna bhool gaye, kuch galtiyan ho gayin, unhe aap rectify kar sakte hain GSTR 1 of the current tax period, agar pichli galtiyan kuch abhi pata chali hai to. Same points, rectification of errors, lekin baat ye hai ki rectification of errors hum kab tak kar sakte hain? This is a very important point. Kehte hain rectification is इन द टैक्स पीरियड ड्यूरिंग विच एरर और ओमिशन इज नोटेड, ठीक है जी, एंड पे द टैक्स एंड इंटरेस्ट इफ एनी। तो वेयर द रेक्टिफिकेशन लीड्स टू रिडक्शन इन द ITC और इंक्लूजन इन द आउटपुट टैक्स लायबिलिटी, वी विल हैव टू मेक द पेमेंट विद इंटरेस्ट एंड पेनल्टी इफ एनी इन केस ऑफ शॉर्ट पेमेंट इन द रिटर्न टू बी फर्निश्ड। एग्जाम्पल, अ सप्लायर डिस्कवर्स अ मिस्टेक इन द डिटेल्स of the invoice furnished in GSTR 1 for the month of August in October. So, kya October ke GSTR 1 file karte vakt hum rectify kar sakte hai? Yes. And this is important. The maximum time limit that needs to be taken care of in which we will have to rectify the errors, after that rectification shall not be possible. The maximum time limit within which such amendments are permissible is earlier of the following dates and which is agle saal. इस साल की गलती इस साल में तो कभी भी ठीक कर सकते हो, अगले साल में भी ठीक कर सकते हो, अप टू अ स्पेसिफाइड टाइम पीरियड विच इज सितंबर के महीने की रिटर्न। सितंबर के महीने की रिटर्न कब तक भरी जाती है? नॉर्मल रिटर्न सर बाय द 20th ऑफ अक्टूबर। वेल डन। एंड डेट ऑफ फाइलिंग एनुअल रिटर्न, एनुअल रिटर्न कब तक भरी जाती है सर? 31st December, विच एवर इज अर्लियर सर। देन ऑफकोर्स इट विल बी द 20th ऑफ अक्टूबर ना सर, अक्टूबर पहले आता है दिसंबर से, तो डायरेक्टली 20th अक्टूबर ही लिख देते। व्हाई आर दे सेइंग व्हिच एवर इज अर्लियर दोस्त? बिकॉज 31st दिसंबर इज द लास्ट डेट ऑफ फाइलिंग एनुअल रिटर्न। व्हाट इफ यू फाइल द एनुअल रिटर्न ऑन द 22nd ऑफ ऑगस्ट? तो 22nd ऑफ ऑगस्ट तक ही आप रेक्टिफिकेशन कर सकते हो ऑफ अ प्रीवियस ईयर, जिस पर एग्जाम्पल भी है। एग्जाम्पल इज वॉट यू कैन हैव अ लुक बाय योरसेल्फ, और ये हमारे इंस्टीट्यूट का एग्जाम्पल है। क्या क्लियर हुआ? कहते हैं एब्सोल्युटली सर। अदर पॉइंट्स, GSTR 1 नीड्स टू बी फाइल्ड इवन इफ देयर इज नो बिजनेस एक्टिविटी, निल रिटर्न। सो यू कैन नॉट, यू आर नॉट अलाउड टू लीव GSTR 1 जस्ट बिकॉज यू हैव नॉट गॉन इनटू एनी बिजनेस ट्रांजैक्शंस। लेट्स से सर अभी ड्यू टू दिस COVID-19 काफी बिजनेसेस बंद रहे, और सर बिकॉज ऑफ दिस लॉकडाउन पीरियड दे वर नॉट एबल टू सेल आउट देयर प्रोडक्ट्स। एब्सोल्यूट करेक्ट एग्जांपल बनता है दोस्तों। एंड बिकॉज ऑफ दैट उनका इस टैक्स पीरियड में कोई सप्लाई हुई नहीं, तो सर क्या उन्हें भी GSTR 1 फाइल करना पड़ेगा? यस, उन्हें भी GSTR 1 फाइल करना पड़ेगा, चाहे वो निल रिटर्न ही क्यों ना हो, अंटिल अनलेस द गवर्नमेंट गिव्स अ नोटिफिकेशन दैट दे आर एग्जेम्प्टेड टू डू सो। फाइलिंग ऑफ GSTR 1 फॉर करंट मंथ इज पॉसिबल ओनली व्हेन GSTR 1 for the previous month has been filed. तो आप skip नहीं कर सकते। जैसे आपने जुलाई के महीने की रिटर्न भर दी, अगस्त के महीने की GSTR 1 भूल गए, कहते हैं चलो देखेंगे बाद में भर देते हैं, सितंबर की पहले भर दो, नॉट पॉसिबल।
आपको अगस्त की भरनी ही पड़ेगी इन ऑर्डर टू फाइल द रिटर्न फॉर जीएसटीआर फॉर द मंथ ऑफ सेप्टेंबर. टैक्स पेयर फॉर वॉलंटरी कैंसिलेशन ऑफ जीएसटीआईएन विल हैव टू फाइल जीएसटीआर 1 फॉर एक्टिव पीरियड. ऑफकोर्स जिन्होंने वॉलंटरी कैंसिलेशन किया है उन्हें जितने वक्त के लिए उनका एक्टिव पीरियड था, जब तक उनको कैंसिलेशन ऑर्डर नहीं मिल गया था, उतने टाइम के लिए दे विल हैव टू फाइल जीएसटीआर 1. इन केसेज वेयर अ टैक्स पेयर हैज कन्वर्टेड फ्रॉम अ नॉर्मल टैक्स पेयर टू कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर. नॉर्मल टैक्स पेयर टू कॉम्पोजिशन. ओहो सर, कॉम्पोजिशन के लिए तो अभी हमने देखा कि जीएसटीआर 1 इज नॉट सपोज टू बी फाइल्ड. यस, क्योंकि कॉम्पोजिशन वालों के लिए आप लोग आगे देखोगे जीएसटीआर 4 होता है, और जीएसटीआर 4 के साथ एक नया सरकार ने ओरिजिनेट भी किया है, एंड दैट इज अ स्मॉल स्टेटमेंट दैट नीड्स टू बी फाइल्ड क्वार्टरली. वो उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन होने वाला है. तो अगर हम नॉर्मल टैक्स पेयर से कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर में जा रहे हैं, अब वो कब जाते हैं सर? डिपेंडिंग अपॉन द एग्रीगेट टर्नओवर ऑफ द प्रीसीडिंग ईयर, हम साल के शुरुआत में डिसाइड करते हैं वेदर टू गो फॉर द कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर, मतलब वेदर टू ऑफर कॉम्पोजिशन स्कीम और स्टे इन द नॉर्मल स्कीम. तो वॉट इफ अ पर्सन, वॉट इफ T2 डिसाइड्स कि इस साल तो ये टैक्स पेयर नॉर्मल वाला है, बट बिकॉज इज एग्रीगेट टर्नओवर ऑफ द प्रीसीडिंग ईयर डज नॉट क्रॉस द थ्रेशोल्ड लिमिट फॉर कॉम्पोजिशन स्कीम विच इज 1.5 करोड़ एंड 75 लाख इन केस ऑफ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स, Kiku decided कि मैं इस बार अब कॉम्पोजिशन वाले में फॉलो करूंगा. तो क्या 1 अप्रैल से when he is shifting from normal to composition, तो जब तक वो normal में था तब तक क्या उसे GSTR 1 की details file करनी पड़ेंगी? Yes sir, बिल्कुल करनी पड़ेंगी. GSTR 1 will be available for filing only for the period during which the taxpayer was registered as normal taxpayer. The GSTR 1 for the said period, even if filed with delay, would not accept invoices for the period prior to conversion. Would accept invoices prior to conversion. तो अगर आपने लेट भी भरी है तो भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे, इवन इफ वो उस टाइम की है whereby जब आप नॉर्मल रेगुलर टैक्स पेयर थे. Everybody clear about this? So this brings us to the end of the first GSTR, which is GSTR 1, which deals with details of outward supplies. Now, GSTR 3B, कहते हैं about this form, ये monthly return है for a normal taxpayer who is required to file. Every registered person is required to file this. और कब तक भरनी है? By 20th of the next month. Basically, this is a summarized statement of all the sales जो कि अपन ने कहीं ना कहीं जीएसटीआर 1 में भी दिखाई, परचेजेस जो कहीं ना कहीं ऑटो पॉपुलेट हुई होंगी उन लोगों के जीएसटीआर 1 से जिन्होंने मुझे सामान बेचा, और फाइनली द फाइनल टैक्स लायबिलिटी आउटपुट माइनस इनपुट. यस और नो? क्योंकि मेरे को सरकार को यह भी तो दिखाना है कि कितना इनपुट टैक्स क्रेडिट मेरे लिए एलिजिबल है, एंड दैट विल ऑल बी शोन इन टू जीएसटीआर 3B. तो इट इज अ सिंपल रिटर्न consisting summary of outward supplies, inward supplies, liable to reverse charge, eligible ITC, payment of tax, and thus GSTR 3B does not require invoice-wise data of outward supplies, क्योंकि invoice-wise data of outward supplies goes into GSTR 1, जो अभी पढ़कर आए हैं. क्या क्लियर हुआ? कहते हैं ठीक है सर. तो 3B एक summarized statement है, basically dealing into computation of final tax liability that every taxpayer has to pay. GSTR 4 for composition supplier. लेकिन क्या ये monthly file करी जाती है? नहीं, this has to be filed annually. तो GSTR 4 has to be filed annually. साल में एक बार submit करना है दोस्तों. पहले ये quarterly हुआ करता था, लेकिन सरकार ने अब for all those who have opted for composition scheme or a person opting for notification number 2/2019 will have to file the GSTR 4 once in a year, and that too after the end of the year. Okay, and theek hai sir. Who is required? Composition dealer ya every person who has been availing the benefit of notification number 2/2019. The person required to file GSTR 4 are also required to furnish a statement. Is statement ki abhi baat kar raha tha, in form GST CMP 08, और इस स्टेटमेंट में सिर्फ और सिर्फ आपकी सेल से जुड़ी हुई बातें होंगी और उससे जुड़ा हुआ टैक्स.
क्योंकि कॉम्पोजिशन डीलर को द टर्न ओवर दैट ही मेक्स ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर टैक्स पीरियड. सी, ये बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि कॉम्पोजिशन डीलर हु इज रिक्वायर्ड टू फाइल एनुअल रिटर्न बाय द नेम फॉर्म GSTR-4, उसे साल में टैक्स भी एक बार देना है. नहीं दोस्तों, उसे टैक्स साल में चार बार देना है. टैक्स साल में चार बार देना है. क्वार्टरली बेसिस पर टैक्स पे किया जाएगा, लेकिन रिटर्न एक बार सबमिट करी जाएगी. जब क्वार्टरली बेसिस पर वो टैक्स सबमिट करता है, उसके साथ साथ एक स्टेटमेंट जाता है, और उस स्टेटमेंट का नाम है फॉर्म GST CMP 08 कंटेनिंग डिटेल्स ऑफ पेमेंट ऑफ सेल्फ असेस्ड टैक्स फॉर अ पर्टिकुलर क्वार्टर. ये देखो आगे ड्यू डेट GSTR-4 बाय 30th डे ऑफ अप्रैल, मतलब पूरा साल खत्म हो जाएगा. इफ आई टॉक अबाउट 2019-20 तो 30th अप्रैल तक हमें GSTR-4 जमा करानी है. हाउएवर फॉर जीएसटी फॉर्म GST CMP 08 18th डे ऑफ द मंथ सक्सीडिंग सच क्वार्टर. तो अप्रैल मई जून में इफ आई एम अ कॉम्पोजिशन डीलर, अप्रैल मई जून का मुझे कब तक टैक्स जमा करा देना है? 18th जुलाई तक. और उसके साथ क्या जाएगी? स्टेटमेंट जाएगी इन फॉर्म GST CMP 08. क्या क्लियर हुआ? कहते हैं हाँ सर. डिटेल्स टू बी फर्निश्ड कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर एंड पर्सन पेइंग टैक्स अंडर नोटिफिकेशन नंबर 2/2019 आर रिक्वायर्ड टू प्रोवाइड कंसोलिडेटेड डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाईज इन GSTR-4 Table 6 एंड नॉट इनवॉइस वाइज डिटेल्स. क्योंकि द पर्सन हु आर परचेजिंग गुड्स फ्रॉम कॉम्पोजिशन डीलर विल नेवर बी अलाउड द बेनिफिट ऑफ ITC. तो उसमें इनवॉइस वाइज डिटेल्स, इनवॉइस वाइज सप्लाईज की कोई जरूरत नहीं है. हाउएवर डिटेल्स ऑफ इंटर स्टेट एंड इंट्रा स्टेट इनवर्ड सप्लाईज Receive from registered and unregistered person are to be provided invoice-wise. So, interstate and intrastate inward supplies, जब आप सामान परचेज कर रहे हो उसकी invoice-wise details चाहिए, क्योंकि जिसने आपको सामान बेचा वो आपसे टैक्स कलेक्ट करेगा. देखो जी, कॉम्पोजिशन डीलर खुद भी ITC का बेनिफिट नहीं उठा सकता, और जो कॉम्पोजिशन डीलर से सामान परचेज कर रहा है, let's say if T2 is purchasing goods from me, he will also be not able to avail the benefit of ITC because I do not collect any amount of tax from him at the time of supplying goods. Other points. Inward supplies of composition dealer notification number 2/2019 received from registered person filing GSTR-1 will be auto-populated in GSTR-4A for reviewing. Ye humne dekha. कि इफ आई एम परचेजिंग गुड फ्रॉम अ रजिस्टर्ड पर्सन जो कि नॉर्मल वाला है, तो वो अपनी GSTR-1 में फाइल करेगा, तो ऑटोमेटिकली मेरे GSTR-4A में शो कर जाएगा कि दीज आर द परचेजेस दैट राठीजी यू हैव मेड फ्रॉम लेट्स से कीकू. सिंस कॉम्पोजिशन सप्लायर्स एंड पर्सन पेइंग टैक्स आर नॉट एलिजिबल टू टेक ITC, दे डिस्चार्ज देयर टैक्स लायबिलिटी ओनली बाय डेबिटिंग इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, एंड दिस इज वॉट वी डिड इन द प्रीवियस रिविजन पेमेंट ऑफ टैक्स. ITC का बेनिफिट तो मिलेगा ही नहीं मेरे को, तो मेरे को जितनी भी पेमेंट करनी होगी दैट हैज टू बी डन थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर. GSTR-3B एंड GSTR-4 नीड्स टू बी वेरीफाइड इवन इफ देर इज नो नीड्स टू बी फाइल्ड इवन इफ देर इज नो बिजनेस एक्टिविटी. रिटर्न तो भरनी पड़ेगी इवन इफ निल रिटर्न. और अदर इंपॉर्टेंट प्रोविजन पे देखो दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट चार्ट है. अगर आप रेगुलर टैक्स पेयर से कॉम्पोजिशन में जा रहे हो एंड देन बैक फ्रॉम कॉम्पोजिशन टू रेगुलर टैक्स पेयर, रेगुलर टैक्स पेयर से कॉम्पोजिशन में आप तभी जा सकते हो दोस्तों एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर. लेकिन कॉम्पोजिशन से आप रेगुलर में नोटिफिकेशन नंबर 2/2019 से रेगुलर में आप साल के बीच में भी जा सकते हो. रीजन भी एज एंड वेन यू क्रॉस द थ्रेशोल्ड लिमिट ऑफ 1.5 करोड़ और 50 लाख रुपीज एज द केस में भी इफ यू आर फॉलोइंग नोटिफिकेशन नंबर 2/2019, कहीं ना कहीं साल के बीच में रेगुलर में आ सकते हो. तो इन दैट सिनेरियो, अगर रेगुलर फर्स्ट पॉइंट करते हैं, अगर रेगुलर से कॉम्पोजिशन में जा रहे हो तो रेगुलर वाले की रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी 31st मार्च वाली तक, क्योंकि 1st अप्रैल से यू आर शिफ्टिंग टू कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर. यस और नो? कहते हाँ सर. तो ऑप्टिंग फॉर कॉम्पोजिशन स्कीम स्टेटमेंट रिटर्न रिलेटिंग टू द प्रायर पीरियड, प्रायर पीरियड मतलब मार्च के महीने तक की आपको अपने ड्यू डेट से जमा करानी पड़ेगी, बट दिस इज द लास्ट डेट. इसके ऊपर लिख दें लास्ट डेट ऑफ फाइलिंग रिटर्न. लास्ट डेट क्या है दोस्तों? टिल ड्यू डेट ऑफ फर्निशिंग द रिटर्न फॉर द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर, वही सेप्टेम्बर के महीने की रिटर्न 20th अक्टूबर, या फाइलिंग ऑफ एनुअल रिटर्न विच एवर इज अर्लियर.
So GSTR 1, this is what I am talking about. When I was a regular taxpayer and then I decided to shift to composition taxpayer, so I decided to shift on the first day of April. So what will happen to the tax period? Jo pehle ka tha, March ka, uski kab tak return jama karani hai? Kaide se, to by the 20th of April. GSTR 1 by the 10th or GSTR 3B by the 20th of April. लेकिन लास्ट से लास्ट कब तक जमा करा सकता हूं? सितंबर के महीने की रिटर्न विच इज 20th अक्टूबर या फाइलिंग ऑफ एनुअल रिटर्न जिसकी लास्ट डेट 31st दिसंबर होती है उससे पहले भी अगर आप जमा करा दें विच एवर इज अर्लियर. लेकिन व्हेन आई टॉक अबाउट द सेकंड पॉइंट, कॉम्पोजिशन से मैं रेगुलर टैक्स पेयर में आ रहा हूं एंड दिस कैन ऑल्सो हैपन इन द मिडल ऑफ द ईयर. तो एग्जिट फ्रॉम कॉम्पोजिशन स्कीम से नोटिफिकेशन से एग्जिट करके रेगुलर में आ रहे हो तो जीएसटी सीएमपी 08, लेट से आई हैव क्रॉस्ड दिस थ्रेशोल्ड लिमिट ऑफ 1.5 करोड़ ऑन द 28th ऑफ नवंबर. 28 नवंबर को मैंने ये लिमिट क्रॉस कर दी ऑफ 1.5 करोड़. तो अप्रैल में जून क्वार्टरली बेसिस का मैंने 18th जुलाई तक स्टेटमेंट और टैक्स दे दिया होगा. जुलाई अगस्त सितंबर का मैंने 18th अक्टूबर तक स्टेटमेंट और टैक्स दे दिया होगा. लेकिन अक्टूबर और 28th नवंबर तक का, क्योंकि उसके बाद तो मैं नॉर्मल में आ गया. तो उसके बाद जब मैं नॉर्मल में आ गया तो जीएसटीआर 1 एंड जीएसटीआर 3B वो मेरे को फाइल करनी ही पड़ेंगी. लेकिन इन दो महीनों का क्या होगा जिसमें अक्टूबर तो पूरा है और 28th नवंबर तक? तो सर अक्टूबर नवंबर का आपको जनवरी 18 तक फाइल करना पड़ेगा. यस, अक्टूबर नवंबर का मुझे जनवरी 18 तक स्टेटमेंट एंड टैक्स फाइल करना पड़ेगा क्योंकि 28th ऑफ नवंबर तक मैं कॉम्पोजिशन स्कीम फॉलो कर रहा था. और जो एनुअल रिटर्न है वो मुझे 30th अप्रैल तक ही करनी पड़ेगी क्योंकि वो तो साल में एक बार होती है एंड दैट टू आफ्टर द एंड ऑफ द ईयर. एंड दिस इज व्हाट दे आर टॉकिंग अबाउट. कहते हैं 18th डे ऑफ द मंथ सक्सीडिंग द क्वार्टर इन विच द डेट ऑफ विड्रॉल सेशन हैपेंस, 30th अप्रैल फ्रॉम द एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर. डेट्स वही रहेंगी बट दिस इज मोर लाइक अ स्मॉल रिविजन कि अगर रेगुलर से कॉम्पोजिशन में आ रहे हो तो क्या होगा एंड देन कॉम्पोजिशन से रेगुलर में आ रहे हो तो क्या होगा. नाउ कमिंग ऑन टू GSTR 5 विच इज फॉर नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन मंथली टैक्स रिटर्न फॉर NRTP. कब तक? देखो इनका जो वैलिडिटी ऑफ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, इफ यू गाइस कैन रिमेंबर, मैक्सिमम 90 डेज होता है, उससे कम भी हो सकता है. यस, दिस 90 डेज कैन बी एक्सटेंडेड फॉर फर्दर 90 डेज. दिस इज व्हाट वी हैव डन ऑलरेडी इन चैप्टर नंबर 7 रजिस्ट्रेशन. तो सरकार इनको ज्यादा वेट नहीं कराती. सरकार कहती है बाय द 20th ऑफ द नेक्स्ट मंथ और विद इन 7 डेज आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ रजिस्ट्रेशन विच एवर इज अर्लियर. तो अगर अप्रैल में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिला फॉर लेट्स से 80 डेज, 90 डेज से कम हो सकता है, एक बार में ज्यादा नहीं हो सकता. तो इन दैट सिनेरियो अप्रैल का तो मई 20th तक जमा होगा, लेकिन वो 80 डेज लेट्स से जून में खत्म होते हैं ऑन द जून लेट्स से 24th. तो उसके 7 दिन के अंदर अंदर मेरे को सबमिट करना पड़ेगा अपना क्या रिटर्न इफ आई एम अ NRTP. NRTP should pay tax, interest, penalty fees or any other amount payable under the GST law till the last date of filing GSTR 5. Because they do not have a fixed place of business, the government is very scared of them. कि हमें loss of revenue ना आ जाए, तो पहले तो इनसे advance लेकर ही चलती है, क्योंकि इनका registration ही तब होता है जब इनसे advance मिल जाता है. तो final liability भी उन्हें अपने registration certificate खत्म होने से पहले पहले settle out करनी पड़ेगी. डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाईज एंड इनवर्ड सप्लाईज ऑफ NRTP. NRTP को किस चीज पर दोस्तों ITC का बेनिफिट मिलता है? सर ऑन द गुड्स इम्पोर्टेड बाय देम. वेल डन. तो वो सारी डिटेल सबमिट करी जाएंगी. कहते हैं अदर पॉइंट्स ऑल्सो, NRTP एंड कैजुअल टैक्सेबल पर्सन आर रिक्वायर्ड टू मेक एडवांस डिपॉजिट बाय एन अमाउंट इक्विवेलेंट टू देयर एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी फॉर द पीरियड फॉर विच रजिस्ट्रेशन इज सॉट और एक्सटेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन इज ग्रांट इज सॉट इन टर्म्स ऑफ सेक्शन 27 which falls in दोस्तों chapter number 7. Points to be remember: a return furnished under section 39(1) on self-assessed basis has to be paid in full in is considered to be a valid return. जिसमें tax पूरा pay हो जाना चाहिए तभी उसे valid माना जाएगा.
Filing of returns for current month is possible only when for the previous month have been filed. This is what we have discussed. और taxpayer कैसे file कर सकता है? Electronically file करी जाती है और उसे sign किया जाएगा using DSC digital signatures बोलते हैं. E-sign करा जाता है आधार OTP verification के through या electronic verification code के through which is sent on the registered mobile number. क्या clear हुआ? Can I absolutely sir? फर्स्ट रिटर्न सेक्शन 40. व्हाट डू यू मीन बाय फर्स्ट रिटर्न? फर्स्ट रिटर्न मतलब जो आप पहली रिटर्न फाइल करते हो. अग्रीड. लेकिन पहली रिटर्न में कौन कौन सी डिटेल्स जाएंगी? डिटेल्स तो वही जाएंगी सारे सेल्स की परचेजेस की. अग्रीड. और कौन से टाइम पीरियड की जाएगी? सी एज सून एज आई क्रॉस द थ्रेशोल्ड लिमिट फॉर रजिस्ट्रेशन विच इज 40 lakhs एट टाइम्स 20 lakhs एंड 10 lakh रुपीज respectively depending upon the work I am doing and depending upon the state in which I am doing my business or profession. Yes or no? कहते हैं हाँ sir. अब if I cross the threshold limit of let's say 20 lakh rupees which applies to my state on the 26th of June then I am granted 30 days to get myself registered. कहते हैं हाँ sir. You can apply till the 25th of July. Agreed. Well done. अब इफ आई अप्लाई ऑन द 22nd ऑफ जुलाई विच इज विद इन 30 डेज एंड देन आई एम ग्रांटेड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ऑन द 29th ऑफ जुलाई तो फर्स्ट रिटर्न में क्या क्या कौन कौन सी डिटेल्स आएंगी? कहां से डिटेल्स आएंगी? फ्रॉम द डेट आई बिकेम एलिजिबल फॉर रजिस्ट्रेशन एंड दैट इज व्हेन आई क्रॉस द थ्रेशोल्ड लिमिट. करेक्ट और नॉट? कहते हैं हाँ सर, बिल्कुल करेक्ट बोला. तो दैट इज वॉट It has been taken care of. देखो जी, when a person becomes liable for registration after his turnover crosses the threshold limit, he may apply for registration within 30 days of so becoming liable. Thus, there might be a time lag between a person becoming liable to registration and grant of registration certificate. During this intervening period, इस time lag के बीच में वो मैं अपना सामान तो बेचूंगा ही ना. कहते हैं सच पर्सन माइट हैव मेड द आउटवर्ड सप्लाईज दैट इज आफ्टर बिकमिंग लायबल टू रजिस्ट्रेशन बट बिफोर ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट. नाउ इन ऑर्डर टू इनेबल सच रजिस्टर्ड पर्सन टू डिक्लेयर द टैक्सेबल सप्लाईज मेड बाय हिम फॉर द पीरियड बिटवीन द डेट ऑन विच ही बिकेम लायबल टू रजिस्ट्रेशन टिल द डेट ऑन विच रजिस्ट्रेशन हैज बीन ग्रांटेड सो दैट ITC कैन बी अवेल्ड बाय द रेसिपिएंट ऑन सच सप्लाईज. Firstly, the registered person may issue tax invoices within 1 month. Tax invoices raise kare jate hain. And finally, section 40 provides that registered person shall declare his outward supplies made during the said period in the first return furnished by him after the grant of registration. Dekho ji, ye aata hai. First return mein do cheezon ki information aati hai. Pehla, details of outward supplies after becoming liable to registration but before grant of registration certificate. और फिर दूसरा, जब से registration certificate मिल गया उससे towards the end of the first tax period. तो first tax period end कब हुआ था? First tax period end हुआ था 31st of July in my example. Though I crossed the threshold limit in the month of June, 26 June को मैंने थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस करी, 30 डेज के अंदर अंदर अप्लाई करा और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट वॉज ग्रांटेड टू मी टूवर्ड द एंड ऑफ जुलाई, तो मैं फर्स्ट रिटर्न में सिर्फ जुलाई के महीने की डिटेल्स नहीं डालूंगा. मैं फर्स्ट रिटर्न में 26th ऑफ जून से लेकर 30th ऑफ जून, इन 5 दिन में भी जितनी सेल करी है वो भी मेरी फर्स्ट रिटर्न में सबमिट करी जाएंगी, इंफॉर्मेशन दी जाएगी. Everybody clear about this? Can absolutely, sir. Go ahead. GSTR 9 and 9A, which is 9 for all registered persons, 9A for persons falling under composition scheme and notification number 2/2019. So annual return साल में एक बार भरी जाती है दोस्तों. कहते हैं किसे file करना है? All registered persons are required to file an annual return. However, 1, 2, 3, 4 are not required. जिसमें casual taxable person, non-resident taxable person, IST, input service distributor, and fourth point, persons authorized to deduct and collect tax under section 51 and 52. So third and fourth point are again not part of your syllabus.
तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन को क्या एनुअल रिटर्न फाइल करनी होती है? द आंसर टू विच इज नो. तो वन मार्कर में आपसे पूछा जा सकता है. एंड व्हाट इज द फाइनल डेट, कब तक जमा कर देनी है? 31 दिसंबर ऑफ द नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर. आप इससे पहले भी कर सकते हो, इस चीज का ध्यान रखना. दिस इज द फाइनल डेट, दिस इज द लास्ट डेट. यू कैन ऑलवेज फाइल योर एनुअल रिटर्न बिफोर द 31st of December. Every registered person who is required to get his accounts audited under Section 35(5) shall also furnish electronically a copy of audited annual accounts and a certified reconciliation statement in the prescribed form along with the annual return. So, annual return ke saath saath jinki books of accounts audit honi hai, unko audit report aur reconciliation statement bhi jama karani hogi. Reconciliation statement reconciles the value of supplies declared in the return furnished for the financial year with the audited annual financial statement and such other particulars as may be required. So this, through this way, the government, the tax administration can verify your details so that they are also satisfied that there is no fraud and there is no loss of revenue to the government. GSTR 10, final return. Akhri return. So sir, akhri return to साल के एंड में भरेंगे? नहीं नहीं नहीं, दैट इज नॉट अ फाइनल रिटर्न. फाइनल रिटर्न उसके लिए भरना है जो रिटर्न जीएसटी कंप्लायंसेस से बाहर जा रहा है. ओहो, मतलब सर जिसका कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन हो रहा है. परफेक्ट. तो एवरी रजिस्टर्ड पर्सन हु इज रिक्वायर्ड टू फर्निश रिटर्न अंडर सेक्शन 39(1) एंड हुज रजिस्ट्रेशन हैज बीन सस्पेंडेड और कैंसल्ड इज रिक्वायर्ड टू फाइल अ फाइनल रिटर्न इलेक्ट्रॉनिकली इन फॉर्म जीएसटी आर 10 थ्रू द कॉमन पोर्टल. और कब तक फाइल कर देनी है? विद इन 3 months फ्रॉम द डेट ऑफ कैंसलेशन या फ्रॉम द ऑर्डर ऑफ कैंसलेशन, विच एवर इज लेटर. दोनों में से जो भी बाद में होगा. एवरीबडी कहते हैं सर आगे बढ़ो, बहुत ही आसान पॉइंट है. जीएसटी आर 11 UIN होल्डर्स के लिए यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर. सर ये जो कि इश्यू करे जाते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन एम्बेसीज वगैरह को, बिकॉज दे कैन क्लेम रिफंड ऑन दैट of the amount of tax that they have paid. Absolutely correct. Well done. When UIN is issued for claiming refund of taxes paid on inward supplies, such person shall furnish the details of inward supplies of taxable goods or services on which refund of tax has been claimed in form GSTR 1 along with the application for such refund claim. Inko sabse jaldi refund diya jata hai. Let's say US ki embassy. US embassy इज इन दिल्ली. दिल्ली में यूएस की एम्बेसी है. अब वहां पर सिक्योरिटी सर्विसेज दी जाती हैं. तो सिक्योरिटी सर्विसेज के लिए क्या यूएस से गार्ड जाते हैं या इंडिया के ही गार्ड होते हैं? सर इंडिया के गार्ड होते हैं. तो सिक्योरिटी एजेंसीज उनसे पैसा चार्ज करती है और पैसे के साथ साथ जीएसटी भी चार्ज करती है. अब जीएसटी जो यूएस एम्बेसी ने सिक्योरिटी एजेंसी को दिया और फिर सिक्योरिटी एजेंसी ने यह पैसा सरकार को दिया, सरकार इस पैसे को रिफंड करती है बिकॉज इंटरनेशनल ट्रीटीज के अकॉर्डिंगली हम इन एम्बेसीज पर अपने देश का कानून नहीं लगा सकते. एंड बिकॉज वी हैव अप्लाइड जीएसटी ऑन दोज ट्रांजैक्शंस, वी विल हैव टू रिफंड देम और उसकी सारी डिटेल्स हैव टू बी फर्निश्ड इन फॉर्म जीएसटी आर 11. व्हेन यूआईएन इज इश्यूड फॉर पर्पसेस अदर देन रिफंड ऑफ टैक्सेस, such person shall furnish the details of inward supplies of taxable goods or services as may be required by the PO, proper officer in form GSTR 11. Main purpose for granting registration to a UIN is refund of taxes. Default, delay in furnishing return. Agar default karoge to kya kuch paisa dena padega? Kehte hain haan sir, of course. Kehte hain a notice in prescribed form shall be issued electronically. सब कुछ आज electronically on the common portal आपको notice भेजा जाएगा. जिन्होंने 39 में normal return, annual return, final return, TCS statement वगैरह नहीं दिया है, the notice would require the registered person to furnish the return within 15 days. 15 दिन के अंदर अंदर आपको return submit करनी पड़ेगी. Failing to do so might attract, मतलब will attract penalty and prosecution. आपकी अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टीज भी हो सकती है, आपकी प्रॉपर्टीज को भी अटैच कर सकती है. नाउ व्हाट इज द लेट फीस, ये भी पूछा जा सकता है, आपको कंप्यूट करने के बोले जा सकता है.
कहते हैं डिले इन फाइलिंग एनी ऑफ द फॉलोइंग्स बाय देयर रिस्पेक्टिव ड्यू डेट्स अट्रैक्ट लेट फीस अंडर सेक्शन 37 आउटवर्ड सप्लाई GSTR 1 39 में 3B आ गए, ठीक है जी। फाइनल रिटर्न 45 सेक्शन में, तो क्वांटम ऑफ लेट फीस 100 रुपीज फॉर एवरी डे ड्यूरिंग विच द फेलियर कंटिन्यूस और 5000 विच एवर इज लोअर, दोनों में से जो कम होगा दैट विल बी द लेट फीस। However, for delay in filing of annual return, बाकी सारी returns तो यहां आ गई, अगर annual return में delay किया है तो 100 rupees per day और 0.25% of the turnover. Turnover किसका? इस साल का, पिछले साल का? Of course, पिछले साल का, क्योंकि उसी साल की तो return भर रहे हो, तो turnover of the 0.25% of the turnover of the registered person, दोनों में से जो भी lower होगा, इस चीज का ध्यान रखेंगे। The one which is the lower value. It may be noted that late fees payable by a registered person for delayed filing of return or annual return as mentioned above is with reference to only CGST. So what does that mean? Jitna bhi aapka yahan pe amount nikalta hai, let's say first wale point mein amount 4000 rupees ka nikalta hai, to 4000 rupees CGST hai, equivalent amount 4000 ka aapko SGST bhi pay karna padega. An equal amount of late fees would be payable by such person under the respective SGST or UTGST as well. So total penalty 8000 रुपए की हो जाएगी, total late fees 8000 रुपीस की हो जाएगी। And now coming on to the last point, GSTP, Goods and Service Tax Practitioner, Section 48. This is also a very good point, a theoretical point of this chapter, जिससे question बन सकता है दोस्तों। अच्छा, इस चीज का ध्यान रखेंगे, एनुअल रिटर्न में एक छोटा सा अमेंडमेंट था, वो मैंने अमेंडमेंट वीडियो में भी कवर किया है, मैं आप लोगों को रेफर करूंगा कि एक बार अमेंडमेंट वीडियो जरूर देखिएगा और उसके थ्रू आप लोगों का एक बार फुल जितने भी अमेंडमेंट्स है वो भी कवर अप हो जाएंगे, रिवाइज हो जाएंगे, तो इट विल बी अ गुड पॉइंट इफ यू गो टू द अमेंडमेंट लेक्चर, ओके, दैट हैज ऑलरेडी बीन अपलोडेड। Section 48 provides for the authorization of an eligible person to act as GSTP, Goods and Service Tax Practitioners, and they will be there to help a taxpayer in filing of return, in getting registration for payment of tax. So there are n number of things that needs to be taken care of. Or a normal taxpayer, jisko saman khareed ke saman bechna aata hai, he must not be that much vigilant in relation to the compliances that needs to be taken care of under the GST law, and for that GSTP is there. GSTP is a professional. He knows the thick and thins of GST. He knows all the compliances of GST. So, sir, matlab kahin na kahin ek advisor ke taur par, absolutely, for which they will charge you consultancy fees, of course. A registered person may authorize and approve GSTP to furnish information on his behalf to the government. The manner of approval, GSTPs, their eligibility conditions, duties and obligations, वो सारी चीजें mention करी गई हैं। GSTP can do all the work on behalf of taxpayers as allowed under the GST law. A taxpayer may choose, भाई कि मैं आपको कौन कौन से काम दे सकता हूं या कौन कौन से काम देना चाहता हूं। That will be a much better line. Let's say if there are 5 things that needs to be taken care of. First, रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना, दूसरा GSTR 1 फाइल करना, दूसरा 3B फाइल करना, टैक्स जमा कराना, मेरी तरफ से रिप्रेजेंट करना इन फ्रंट ऑफ द GST अथॉरिटीज। अब ये 5 काम है, इसमें से मैं सिलेक्ट कर सकता हूं कि मेरे बिहाफ पर GSTP कौन कौन से काम कर सकता है और कौन कौन से मैं खुद ही करूंगा। यो ही पॉइंट आगे लिखा है, अ टैक्सपेयर मे चूज अ डिफरेंट GSTP बाय सिंपली अनसिलेक्टिंग द प्रीवियस वन and now choosing a new GSTP on the GST portal. Standardized formats hain, form from GSTP PCT, PCT is practitioner, to GSTP 5, matlab 1 se 5 tak alag alag forms hain, jisme unka certificate hai, show cause notice hai for disqualification, order of rejection hai, list of approved GSTs, GSTPs hain, bahut sare alag alag information hai in alag alag forms, जिनके बारे में डिटेल में हमारे सिलेबस में नहीं पूछा गया। एक्टिविटीज अंडरटेकन बाय GSTP, ये आपसे पूछा जा सकता है, व्हाट आर द एक्टिविटीज दैट अ GSTP कैन वर्क ऑन बिहाफ ऑफ अ टैक्सपेयर।
देखो, फर्निश डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड एंड इनवर्ड सप्लाईज, मंथली एनुअल फाइनल रिटर्न, मेक डिपॉजिट फॉर क्रेडिट इनटू इलेक्ट्रॉनिक कैश, फर्निश इंफॉर्मेशन फॉर जनरेशन ऑफ ई वे बिल, फर्निश डिटेल्स ऑफ चलान, फाइल एन एप्लीकेशन फॉर अमेंडमेंट, फाइल एन इंटीमेशन, ये सारी चीजें वो आपके बिहाफ पे काम कर सकता है अगर आप कॉम्पोजिशन स्कीम में आना चाहते हो या विड्रॉ करना चाहते हो, नोटिफिकेशन नंबर 2/2019 वगैरह वगैरह. एक्टिविटीज अंडरटेकन बाय जीएसटी, फाइल अ क्लेम फॉर रिफंड या फाइल एन एप्लीकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन अमेंडमेंट या रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन. और ये इन दोनों पॉइंट्स में दोस्तों कंफर्मेशन विल बी रिक्वायर्ड फ्रॉम कंफर्मेशन विल बी रिक्वायर्ड फ्रॉम द टैक्सेबल पर्सन. तो पहले ये जितने पॉइंट्स पढ़े, इन हर एक पॉइंट में कंफर्मेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन दीज टू पॉइंट्स आर वेरी सेंसिटिव पॉइंट्स, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इसलिए सरकार कहती है इन दोनों के लिए तो कंफर्मेशन चाहिए होगा फ्रॉम द टैक्सेबल पर्सन. फाइनली, अलाउड टू अपियर एज ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव बिफोर एनी ऑफिसर ऑफ डिपार्टमेंट अपीलेट ट्रिब्यूनल अपीलेट अथॉरिटी ऑन बिहाफ ऑफ द रजिस्टर्ड पर्सन. एवरीबडी, तो ये आपसे पूछा जा सकता है, दिस इज वॉट यू विल हैव टू रिमेंबर. फर्निशिंग रिटर्न्स थ्रू जीएसटीपी, कहते हैं व्हेन अ रजिस्टर्ड पर्सन ऑप्ट टू फर्निश हिज रिटर्न थ्रू अ जीएसटीपी, सच रजिस्टर्ड पर्सन गिव्स हिज कंसेंट इन प्रिस्क्राइब फॉर्म. और सारा प्रिस्क्राइब फॉर्म कॉमन पोर्टल पर होता है, व्हाट्सएप पे मैसेज करके नहीं होता है. टू प्रिपेयर एंड फर्निश हिज रिटर्न बिफोर कंफर्मिंग सबमिशन ऑफ एनी स्टेटमेंट प्रिस्क्राइब बाय जीएसटीपी, इंश्योर दैट द फैक्ट्स मेंशन्ड इन द रिटर्न आर ट्रू एंड करेक्ट. तो दिस इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द टैक्स पेयर हिमसेल्फ. इफ आई एम अपॉइंटिंग T2 एज माई GSTP, तो T2 ने तो डिटेल्स भर दी, लेकिन इट इज स्टिल माई रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक श्योर दैट ऑल द डिटेल्स दैट T2 हैज फर्निश्ड ऑन माई बिहाफ आर ट्रू एंड करेक्ट. क्योंकि अगर कुछ गलती पकड़ी गई तो गला मेरा ही पकड़ा जाएगा. क्या क्लियर हुआ? आई विल बी रिस्पॉन्सिबल. दस द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर करेक्टनेस ऑफ एनी पर्टिकुलर फर्निश इन द रिटर्न और अदर डिटेल्स फाइल्ड विद द जीएसटीपी कंटिन्यूज टू रेस्ट विद द रजिस्टर्ड पर्सन ऑन हूज बिहाफ सच रिटर्न एंड डिटेल्स आर फर्निश्ड. द रजिस्टर्ड पर्सन बिफोर कंफर्मिंग शुड इंश्योर द फैक्ट्स मेंशन्ड इन द रिटर्न आर ट्रू एंड करेक्ट बिफोर सिग्नेचर. हाउएवर, फेलियर टू रिस्पॉन्ड, अगर उसने रिस्पॉन्ड नहीं किया तो माना जाएगा कि उसने ये कंफर्म कर दिया है. क्या क्लियर हुआ? चलिए ठीक है सर. एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये भी पूछा जा सकता है थ्योरेटिकल क्वेश्चन में, 5 मार्कर में आ सकता है, ये 4 मार्कर में आ सकता है. एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है कि कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं टू बिकम अ जीएसटीपी. अ पर्सन हु इज एन इंडियन सिटीजन, पर्सन ऑफ साउंड माइंड, नॉट एडजुडिकेटेड एज इंस्टॉलमेंट एंड नॉट हैज बीन कन्विक्टेड बाय अ कॉम्पिटेंट कोर्ट. मतलब कॉम्पिटेंट कोर्ट ने आपको किसी चीज की सजा ना सुनाई हो. तो दीज 4 आर मैंडेटरी ऑल, ये चारों तो कंपलसरी हैं. एंड सैटिस्फाइज एनी ऑफ द फॉलोइंग कंडीशंस, ए बी या सी में से कोई सी भी एक कंडीशन आपने सैटिस्फाई करी हो. दीज आर द डिफरेंट सेट ऑफ एक्सपीरियंसेस डिग्रीज दैट यू शुड हैव इन ऑर्डर टू बी एलिजिबल टू वर्क एज अ जीएसटीपी, विच यू कैन रीड इट आउट बाय योरसेल्फ आल्सो. ओके, कहते हैं ठीक है सर. कौन कौन होते हैं एक बार रीड आउट करा ही देता हूं. रिटायर्ड ऑफिसर ऑफ कमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट ऑफ एनी स्टेट गवर्नमेंट CBIC हु ड्यूरिंग सर्विस अंडर गवर्नमेंट हैज वर्कड एट अ पोस्ट नॉट लोअर देन रैंक ऑफ अ ग्रुप बी गैजेटेड ऑफिसर फॉर अ पीरियड एक्सीडिंग 2 ईयर्स. अब सर, मैं ग्रुप बी गैजेटेड ऑफिसर्स में क्या क्या रैंकिंग्स आती हैं वो नहीं डिस्कस कर सकता हूं, वो हमारे ना सिलेबस का हिस्सा है. तो दिस इज वॉट कहीं ना कहीं यू विल हैव टू लर्न अप. जो कि पुराने, सेकेंड पॉइंट, पुराने इनडायरेक्ट टैक्स लॉ में सेल्स टैक्स प्रैक्टिशनर रहा फॉर अ मिनिमम पीरियड ऑफ 5 ईयर्स या हैज एक्वायर्ड एनी लॉ अंडर द जो हैज एक्वायर्ड एनी क्वालिफिकेशन, जो कि आपको नेक्स्ट स्लाइड पे दिया गया है प्रिस्क्राइब क्वालिफिकेशंस. क्या क्या होना चाहिए? ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए इन कॉमर्स, लॉ, बैंकिंग इंक्लूडिंग हायर ऑडिटिंग, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, बिजनेस मैनेजमेंट, MBA वगैरह कर रखा हो. डिग्री एग्जामिनेशन ऑफ एनी फॉरेन यूनिवर्सिटी रिकग्नाइज बाय इंडियन यूनिवर्सिटी हो. एनी अदर एग्जामिनेशन या हैज पास फाइनल एग्जामिनेशन ऑफ ICI, ICSI
एंड इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया, मतलब CACS या CMA वाले दोस्तों को जिन्होंने फाइनल लेवल क्लियर कर रखा है। क्लियर हुआ? कहते हैं हाँ सर। अदर कंडीशंस रजिस्टर्ड, वी आर टुवर्ड्स द एंड, लास्ट 5 मिनट्स दोस्तों, आई वॉन्ट यू टू शो सम पेशेंस एंड कहीं ना कहीं लास्ट 5 मिनट्स आई नीड योर एंथुसियाज्म। A registered person gives its consent and authorizes the GSTP in the prescribed form by listing the authorized activities in which he intends to authorize the GSTP. Of course, registered person अपनी consent देगा तभी तो GST आपके behalf पे काम कर सकता है। The GSTP can undertake only such activities as indicated, because I have told you सारी activities GST के हाथ में दी जाए ऐसी जरूरी नहीं है, हम उसमें changes भी कर सकते हैं। The registered person may at any time withdraw such authorization और उसे बढ़ा भी सकता है। Any statement furnished by GSTP is made available to the registered person on the common portal. For every statement furnished by GSTP, a confirmation is sought from the registered person. Confirmation कैसे sought होगी? Through email, SMS, OTPs. The GSTP should prepare all statement with due diligence. This is his responsibility and affix his digital signatures on the statement prepared by him or electronically using credentials. Of course, it has to be signed by one way or the other. Agar GSTP, if the GSTP is found guilty of misconduct, his enrollment will be liable to be cancelled and a show cause notice will be issued against him ki aapne aisa kyon kiya, aapne fraud kyon kiya. And then, agar wo sahi jawab nahi de paata, it will lead to penalty and prosecution. And finally, procedure for enrollment as GSTP. सबसे पहले an application in prescribed form आपको submit करनी पड़ेगी on the portal that you wish to work as a GSTP. The application will be scrutinized, जिसमें आप अपनी degree की qualification वो सारी चीजें डालते हो. In case the application is rejected, proper reasons दिए जाएंगे कि why your application is being rejected, why you shall not be allowed to work as a GSTP, so that you can improve on and then you can refile. ऐसा allowed नहीं है कि एक बार reject कर दिया तो आपको कभी भी accept नहीं किया जाएगा. The enrollment once done remains valid till it is cancelled. अच्छा, जो अगर validity मिल गई है after being satisfied तो फिर वो हमेशा के लिए valid रहेगा. No person enrolled as GSTP is eligible to remain enrolled unless he passes such examination conducted at such period by NACIN. So what do you mean by NACIN? This is National Academy for Customs, Indirect Taxes and Narcotics. So, ye examination conduct karte hain from time to time. And you will have to sit into the examination and you will have to clear the examination in order to become a GSTP. Any person who has enrolled as GSTP by virtue of him being enrolled as a service tax practitioner or a tax return preparer under the earlier indirect tax law shall remain enrolled for a period of 30 months. जो पुराने टैक्सेशन सिस्टम में जीएसटीपी में पुराने टैक्सेशन सिस्टम में सर्विस टैक्स प्रैक्टिशनर था वो जीएसटी में 30 मंथ्स के लिए वैलिड रहेगा एंड आफ्टर दैट उसे ये एग्जामिनेशन नेसिन का एग्जामिनेशन क्लियर करना होगा अनलेस ही पासेस द सेट एग्जामिनेशन विद इन द सेट पीरियड फॉर 30 मंथ्स. तो 30 मंथ्स के अंदर अंदर यू विल हैव टू क्लियर द एग्जामिनेशन ऑफ नेसिन इन ऑर्डर टू रिमेन अ जीएसटीपी. Otherwise, after that period of 30 months, आपका ये registration cancel हो जाएगा. क्या clear हुआ? कहते हैं absolutely sir, मजा आया. I hope दोस्तों आप लोगों ने you had some good learnings from this revision lecture. And if you like so, do not forget to like, share and subscribe. And make sure कि जितना ज़्यादा आपने दोस्तों तक पहुँचाओगे, उन्हें भी benefits होगा. Feel free to put your genuine comments, compliments in the description box, comment box below. And hum jaldi milenge with some other videos. Till then, take care. Jai Hind. Bye-bye.